अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद कदीर फ़ानी ऑटो लाहौर से गाड़ी यूट्यूब चैनल देख के आई है मेरे पास। ये भाई गाड़ी के अंदर फॉल्ट है, पेट्रोल बहुत ज़्यादा खा रही है, इंजन का शोर भी बहुत ज़्यादा है। तो इसकी हम ट्यूनिंग करेंगे, टैबलेट थ्रॉटल बॉडी वगैरह खोल दें, सारी सेटिंग करके आपको दिखाते हैं। गाड़ी के टैबलेट भी बड़े लूज़ हैं। ये मैं करने लगा हूँ, इसके टैबलेट देखें आप। कुछ टैबलेट लूज़ हैं, कुछ टाइट हैं। ये देखिए काफ़ी लूज़ है। पूरा एक राउंड लूज़ है। ये भी लूज़ है। देखिए कितना लूज है टैबलेट, काफ़ी लूज है। ये गेज दिखाएं, देखिए कितना टैबलेट लूज है। आवाज़ भी काफ़ी आ रही है। लूज आ गया, लूज आ गया। ये इनटेक वाल इसका टैबलेट बंद है बिल्कुल। ये थोड़ा सा मैंने लूज़ किया है, मतलब मैंने लूज़ किया है। ये बिल्कुल बंद था टैबलेट। ये भी टैबलेट साथ वाला भी टाइट है, कुछ टैबलेट टाइट हैं, कुछ लूज़ हैं। गाड़ी के अंदर शोर भी टैबलेटों का काफ़ी ज़्यादा था, पेट्रोल भी ज़्यादा खा रही है। ठीक है भाई। देखिए ये थ्रॉटल बॉडी के अंदर ना थोड़ा सा गैप था। मैंने ना इसको थोड़ी सी सिलिकॉन लगा के ना गैप को कवर किया, ये वाला। हाँ, इसका बटरफ्लाई के अंदर थोड़ी सी रोशनी क्रॉस हो रही थी, वो मैंने क्लियर कर दी। ठीक है, ये वाला जो इसका चोक सेंसर है, ये रिंग आपने लाजमी लगाना है, ये वाला रिंग। हाँ,
ठीक है। और ये वाला जो सेंसर है इसको नहीं आपने छेड़ना, ठीक हो गया। इसकी सेटिंग को कभी भी नहीं छेड़ना आपने। ये चोक सेंसर की एडजस्टमेंट आपने सेंटर में रखनी है, तो उधर नहीं घुमानी है। एडजस्टमेंट कर दें। ये देखिए इसकी ना 1 नंबर की तार निकालते हुए टूट गई थी, ये मैंने दोबारा प्रेस करके लगाई है, जोड़ी है। इसको मैंने ये वाला छोटा मीटर अपने पास रखे हैं आपने, मेरे पास बंदा तो है नहीं। ठीक है, ये देखें ये मीटर काम कर रहा है, ये तार ठीक है, मैंने चेक कर ली। ये देखें ये मीटर आप रख लें अपने पास, से तारे भी चेक कर लिए मेरे गाड़ी के, ठीक है। ओके लो जी भाईजान, ये गाड़ी की ट्यूनिंग कंप्लीट हो गई है, गाड़ी की ट्राई भी कर ली है, गाड़ी ठीक है, इसके RPM मीटर हर चीज़ शुक्र अल्लाह का ठीक है। ये सर जी ये देखें इसकी RPM मीटर चेक करें, ठीक है। ये भी कल्टस है, बहुत परेशान थे भाई, ये मेरा चैनल देख के आए थे। हाँ जी सर जी दसो तुम, ठीक है गड्डी? सर माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया आपने, बड़ा पसंद आया। पहले से तो बहुत ज़्यादा नरम हो गई गाड़ी, चलाने में भी बड़ा स्मूथ, बहुत प्यारी। वही भाई चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।